हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ओप्पो फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। अगर यहाँ से पूरा वॉल्यूम कम है या फिर इस तरह से बंद है तो आपको इसे फुल कर देना है। तो देखिए, सभी को फुल कर देना है और चेक करना कि आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं। अगर इतना करने के बाद भी ठीक नहीं होगा तो फिर बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन का जो पावर बटन है, जिस बटन से फ़ोन लॉक होता है, इस बटन को कुछ देर तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, तो रीस्टार्ट पर क्लिक करके यहाँ से अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। तो जब फ़ोन रीस्टार्ट होगा तो फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा। और फ़ोन के सिस्टम सेटिंग में कोई प्रॉब्लम रहेगा तो वो भी ठीक हो जाएगा। और इतना करने के बाद फ़ोन में साउंड आने लगेगा। तो इस तरह से भी ठीक कर सकते हैं। अब देखिए, इतना करने के बाद अपने फ़ोन में आप इंटरनेट को चालू कर लेना। इंटरनेट चालू करने के बाद फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और चेक करना है फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट। अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहेगा तो फिर आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना। ऐसा करने से भी आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। तो इन तरीक़ों की मदद से आप अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।